السلام عليكم. وعليكم السلام. Welcome to the fifth lecture of signals and systems. So in our fourth lecture, we derive a representation for discrete time LTI system, and we call that representation as convolution sum representation. So let's find out whether we can also find a similar sort of relationship for continuous time LTI systems. Okay. So what we have already covered is that for discrete time LTI systems, if input x of n is represented as a linear combination of unit impulses, then output of the system is also represented as a linear combination of the corresponding response of the system to this unit impulse, which is represented by H, and we call it unit impulse response. This representation is known as convolution sum, where this thing is given the name of unit impulse response. And we made the statement that discrete time LTI systems are completely characterized by unit impulse response. So now later in this course, you will see that whenever we are talking about discrete time LTI systems, so inside this block, we will be writing H of n, because this is the characteristic feature of the system. So H of n is shown inside this block to signify that this is the parameter that completely characterizes the behavior of the system. So now we move on to continuous time LTI systems. Okay, this is something which we covered already, but the methodology will remain the same. When I was deriving this relationship and then later on this relationship, our goal was to somehow represent the input of the system in terms of some basic signal, and basic signal is unit impulse signal. So our first goal is to give a representation to the input signal in terms of unit impulse signal. Okay, so we will use the same philosophy, and now we will find out how to characterize continuous time LTI systems. So now the input is represented by this notation and output by this notation. And we want to find out what is the relationship of y of t to this x of t. And we know that this system is linear time invariant. So with this information, the first thing is we want to decompose or represent this signal in terms of
unit, impulse, second. So this is what we want to do. So let's consider an example. So let's assume that the x of t, this x of t is the input, but we want to take some general example. So let's assume that we have a signal. I'm taking a random signal, okay? The shape of the signal doesn't matter. I just want to give you an idea. So make sure that you assume that this discussion is not valid for this particular signal. This signal is a general signal, x of t. And let's consider that this signal is something like this. Now, how to represent this signal in terms of unit impulse? But what we will do is, first we will make use of the approximated unit impulse signal. If you remember, in continuous time, the ideal unit impulse signal is represented by this notation. And it's realized or actual unit impulse signal in continuous time is represented by this notation. So first of all, I will make use of this signal. And then later on, we will apply the ideal condition, that is, we will make delta equal to zero, and then we will get the representation in terms of delta. So let me start with the representation of this signal in terms of unit impulse. For this again. So what I'm doing is, I'm trying to represent this signal in terms of delta, which is, of course, you people already know that this signal is like this, it is a pulse. So we are visualizing as if this signal is made up of signals like this, but you can see that if I use this representation, then you can see the signal that I will get is not exactly x of t. It is approximation, it is approximately equal to x of t. So this representation that you can see, it's also known by the name of staircase approximation.
staircase approximation. And you can see the reason why I'm calling it staircase approximation, because the shape of the signal, it looked like as if there is kind of stairs that are making up the signal. So the red signal that you will get, this signal will not be exactly equal to x of t. So we will call it x hat t. X hat t. Now, what is the definition of this signal? So I have drawn it over here. So this is zero. This is delta. The height of the signal is one over delta, so that the area remains one. Okay. So mathematically, this signal is equal to one over delta for time zero to delta. And it is equal to zero otherwise. This is the mathematical definition of the unit impulse. And you can see I am using this signal over here. So you can see there are number of such signals which are connected together, and we are trying to represent this original signal with the help of this signal. So let's find out how to let's consider this one. Let me change the color. Yes. So now, if I ask you to find out the mathematical representation of, let's say, this signal, which exists between minus delta, minus two delta, and minus delta. Okay. So now, if I just focus this one, so what we have is, we have a unit impulse signal from minus two delta to minus delta, which is this one. So how to mathematically represent it? What you will say about this? You will say this is x of minus two delta, which is this value. And then this value remain constant. And then we have this delta signal. But what is the location of this signal? What you will write inside the brackets? T plus 2 delta. Yes, T plus 2 delta. But the other important thing you need to see is hum original signal ko, x of t ko approximate karna chahte hain, jiski original jo value hai, wo ye wali hai, theek hai? Original value, is interval mein hamara jo original signal hai, wo ye hai. Theek ho gaya? Lekin hum isko approximate kar rahe hain, इसकी जो वैल्यू हम अज्यूम कर रहे हैं कि इस पॉइंट ऑनवर्ड इसकी वैल्यू ये है, ठीक हो गया। अब इसकी जो एम्पलीट्यूड है वो वन ओवर डेल्टा के बराबर है, ठीक है। सो आई डोंट वांट कि मेरे सिग्नल का जो एम्पलीट्यूड है वो वन ओवर डेल्टा हो जाए। मैं चाहता हूँ कि ये वन के बराबर, इसका इफेक्ट वन के बराबर होना चाहिए। अगर मैं वन ओवर डेल्टा को डेल्टा के साथ मल्टीप्लाई करूंगा तो आई विल गेट वन। सो व्हाट वी नीड टू डू इज इस पर्टिकुलर सिग्नल को मैं डेल्टा के साथ मल्टीप्लाई कर, ताकि इसका एम्पलीट्यूड वन के बराबर आ जाए, ठीक। सो व्हाट आई एम शोइंग यू कि इस स्टेयरकेस अप्रोक्सीमेशन जो हम यूज कर रहे हैं, उस केस में इस इंटरवल में माइनस टू डेल्टा से माइनस डेल्टा के रेंज में जो हमारे सिग्नल है उसको हम रिप्रेजेंट कर सकते हैं विद दिस रिप्रेजेंटेशन। एंड यू कैन सी के इस सिग्नल का ये जो है वन के बराबर आ जाएगा, और इसका एम्पलीट्यूड कितना होगा वो डिपेंड करेगा कि हमारा जो सिग्नल है एक्स, उसकी वैल्यू कितनी है इस पॉइंट के ऊपर जिसको मैंने रिप्रेजेंट किया हुआ है एक्स ऑफ माइनस टू। नाउ आई कैन डू द सेम थिंग। अब मैं एक इस पॉइंट को देखें, ये जो आपको पल्स नजर आ रही है जो कि माइनस डेल्टा से जीरो के दरमियान, ठीक है, इसको मैं मैथमेटिकली जब रिप्रेजेंट करूंगा तो आप क्या लिखेंगे? एक्स ऑफ माइनस डेल्टा, डेल्टा ऑफ टी प्लस डेल्टा हो जाएगा, और इसके मैग्नीट्यूड को वन करने के लिए इसको मैं डेल्टा के साथ मल्टीप्लाई कर। सिमिलरली एक और कर लेते हैं जी, हमारे पास ये जो है जो कि जीरो और डेल्टा के दरमियान, इसको आप कैसे रिप्रेजेंट करेंगे? यू विल से एक्स ऑफ जीरो डेल्टा दिया जाएगा,
इनटू डेल्टा आ जाएगा। ओके, और एक और फाइनल हम कर लेते हैं, देन आई विल कंक्लूड। ये जो आपके पास है, जो बिटवीन डेल्टा और टू डेल्टा के दरमियान जो सिग्नल है, इसको हम क्या लिखेंगे? एक्स ऑफ डेल्टा, डेल्टा टी माइनस डेल्टा इनटू डेल्टा। नाउ दिस इज द मेथड बाय विच ईच ऑफ दिस each of the component of this staircase approximation, हम इसको mathematically इस तरह represent कर सकते हैं, and then you can see कि जो हमारा signal है, it will have number of such representation, जिस तरह मैंने यहाँ पे show किया है कि यहाँ पे at some distance away ये जो impulse है, हम we can assume कि इसकी location क्या है, k delta के ऊपर है, so this is k delta and this is k plus one delta, so this whole signal can be represented like this, और लेकिन जो signal रिप्रेजेंट जो हमारे पास आएगा उसको हम x ऑफ t नहीं कह सकते, इसको हमें x ऑफ हैट t करना पड़ेगा। और जो आपको क्लियर नजर आ रहा है कि स्टेयर केस अप्रोक्सीमेशन और जो हमारा एक्चुअल सिग्नल है जो कि ब्लैक कलर में आपको नजर आ रहा है, दे आर नॉट एग्जैक्टली सिमिलर, दैट इज द रीजन हम इसको x ऑफ हैट t कहेंगे। अब इस x ऑफ हैट t को अगर मैं मैथमेटिकली लिखूंगा तो आप क्या लिखेंगे? वी विल से कि x हैट t इज इक्वल टू, जितने भी आपके पास समेशंस है, मैं इसको इस तरह लिख लेता हूँ कि लेट्स से x ऑफ डेल्टा से मैं स्टार्ट कर लेता हूँ, x ऑफ माइनस डेल्टा से, x ऑफ माइनस डेल्टा एंड देन वी हैव डेल्टा सब डेल्टा t प्लस डेल्टा इनटू डेल्टा प्लस x ऑफ जीरो डेल्टा सब डेल्टा t डेल्टा ऑफ t इनटू डेल्टा देन x ऑफ डेल्टा डेल्टा सब डेल्टा t minus delta into delta and so on, okay, and this thing will come. So aapke paas is tarah jo approximated signal aayega, equation wise isko hum is tarah likh sakte hain, and then to make it a compact representation, all we can clearly see ki ye hamare paas ek summation hai, to is pure expression ko main compact form mein likhne ke liye summation operator use kar leta hu. Then we have x of isko hum keh dete hain k delta, और यहाँ पे हम कहते हैं कि k जो है वो वेरी कर सकता है माइनस इन्फिनिटी से प्लस इन्फिनिटी। यू कैन सी कि हमारे पास माइनस डेल्टा है, फिर जीरो है, फिर डेल्टा है, फिर टू डेल्टा, थ्री डेल्टा होगा इस तरह से, पहले माइनस टू डेल्टा, माइनस थ्री डेल्टा, तो ये k आपके पास माइनस इन्फिनिटी से प्लस इन्फिनिटी की रेंज वेरी कर सकता है। एंड देन डेल्टा सब डेल्टा हम क्या लिखेंगे? टी माइनस के डेल्टा इंटू डेल्टा। To this process, what we have done is कि हमारा जो original signal था, जिसको हमने assume किया था कि something like this, x of t, इसको हमने unit impulse signal की form में जब represent किया तो मेरे पास इस तरह की एक staircase approximation आ, ठीक है, जिसको मैं x hat t कह, but you can see के इस प्रोसेस से एटलीस्ट हमने क्या कर लिया है कि हमने ओरिजिनल सिग्नल जो कंटिन्यूस टाइम सिग्नल है उसका एक अप्रोक्सीमेटेड वर्जन है जो कि एक्स हैट ऑफ टी है, और इसको हमने इन टर्म्स ऑफ यूनिट इंपल्स रिप्रेजेंट कर दिया, जो हमारा गोल था कि हाउ टू रिप्रेजेंट दैट इज डिकम्पोजिशन ऑफ दिस सिग्नल इन टर्म्स ऑफ यूनिट इंपल्स। सो समहाउ हमारे पास एक अप्रोक्सीमेटेड रिलेशनशिप आ गई है, बट नाउ वी कैन फर्दर इम्प्रूव द एक्यूरेसी ऑफ दिस रिप्रेजेंटेशन बाय making use of the same philosophy, कि अगर मैं इस staircase approximation को improve करना चाहता हूँ कि ये जो representation मेरे पास है ये as close to x of t हो, तो मुझे क्या करना पड़ेगा? What I need to do? Delta को कम करना पड़ेगा। So हमें क्या करना है? To to improve this staircase approximation of x of t, we need to decrease delta.
एंड इन द लिमिट, जब ये डेल्टा बिल्कुल जीरो के बराबर हो जाए, तो डेल्टा को हम कम करते करते वेरी क्लोज टू जीरो अगर ले आए, सो वी नो कि जो हमारा ये सिग्नल है, जब इसमें आप इसको अगर आप कहें कि लिमिट डेल्टा अप्रोच टू जीरो कर लेंगे, वी नो कि ये सिग्नल जो है इट विल बी अप्रोक्सीमेटेड टू डेल्टा ऑफ, दिस इज समथिंग विच वी हैव ऑलरेडी कवर्ड. व्हाट आई विल से इज कि ये जो मैंने स्टेटमेंट दी है, इसका मतलब ये है कि अगर राइट साइड पे जो एक्सप्रेशन है उसको मैं सम करूं फॉर दिस कंडीशन के डेल्टा की वैल्यू ऑलमोस्ट जीरो हो गई, तो राइट साइड पे जो रिजल्ट हमारे पास हो अंडर दिस लिमिट वी विल गेट ओरिजिनल सिग्नल एक्स ऑफ, एक्स और हेट पी की जगह मेरे पास ओरिजिनल सिग्नल आ जाएगा बिकॉज कि मैंने लिमिट डेल्टा को अप्रोच कर दिया जी. बट वी ऑल्सो नीड टू कंसिडर अनदर इम्पॉर्टेंट थिंग एंड दैट इज जब डेल्टा जीरो हो जाएगा तो फिर आपके पास इस तरह ये डिस्क्रीट वैल्यूज नहीं होंगे बल्कि ये सिग्नल क्या हो जाएगा, कंटिन्यूस हो जाएगा. तो ये जो समेशन आप कर रहे हैं इस केस में, ये जो समेशन साइन है ये किस में कन्वर्ट हो जाएगा, इंटीग्रेशन में कन्वर्ट, ठीक हो गया. और फिर ये जो हम कह रहे हैं x ऑफ k डेल्टा, ये जो वैल्यूज हैं ये एक दूसरे के इतने करीब हैं कि अब ये भी इवन आपके पास डिस्क्रीट नहीं रहेंगे बल्कि इसको हम एक कंटिन्यूस वेरिएबल से रिप्लेस कर, ठीक है. सो लेट्स सी कि मेरे पास रिप्रेजेंटेशन क्या आएगी कि राइट मैं x ऑफ t को अब लिखूंगा, इंटीग्रेशन से मैंने रिप्लेस कर दिया है जिसकी अगेन लोअर लिमिट माइनस इंफिनिटी प्लस इंफिनिटी है, और x ऑफ k डेल्टा को जो k डेल्टा है वो अब एक आपके पास एक कंटिन्यूस नंबर है, ठीक है. इसको मैं रिप्रेजेंट कर लेता हूँ विद सम वेरिएबल एंड यूजुअली हम इसको टॉ से रिप्रेजेंट करते हैं, तो इसको मैं टॉ कह दूंगा. ओके, दूसरा क्या होगा, वी ऑल नो कि जब ये हम पुट करेंगे तो ये जो ये सिग्नल है इसको हम डेल्टा से रिप्लेस कर देंगे, क्या हो जाएगा डेल्टा हो जाएगा, ब्रैकेट्स में आपके पास t माइनस अगेन ये जो है k डेल्टा है, जिस तरह हमने इस k डेल्टा को टॉ से रिप्लेस किया है इसको भी हम टॉ से रिप्लेस कर दें, हमारा जो वेरिएबल है वो टॉ है, तो एज अ रिजल्ट इंटीग्रेशन हमारी पास d ऑफ टॉ के. तो ये जो मेरे पास इक्वेशन आ गई है दिस इज व्हाट वी वर लुकिंग फॉर. What we have done is कि हमने एक continuous time signal that we are representing as x of t, और हमारे केस में x of t क्या है, ये हमारे LTI system का input होगा, इस input को हमने represent कर दिया है in terms of this basic signal that is unit impulse. So comparing it with the discrete time case जो हमने किया था, discrete time के केस में x of n जो हमारा signal था उसको हमने decompose जब किया था तो ये representation x of n, x of k, जो कि इसका एम्पलीट्यूड है और ये यूनिट इम्पल्स विच इज डिलेड बाय. अब क्योंकि कंटिन्यूस टाइम सिग्नल है तो समेशन के बजाय हमारे पास इंटीग्रेशन है, ये इसका एम्पलीट्यूड होगा एट जब t की वैल्यू टॉ होगी तो इसका जो एम्पलीट्यूड होगा वो फैक्टर आ जाएगा, और ये आपके पास डेल्टा फंक्शन है जिसकी लोकेशन डिटरमिन करेगी किस जगह पे आप इसको, अगर एम्पलीट्यूड टॉ पे देख रहे हैं तो अकॉर्डिंगली इम्पल्स भी आप टॉ के ऊपर चली जाएगी, ठीक है, और टा जो है ऑफ माइनस इनफिनिटी से प्लस इनफिनिटी की रेंज में इसको वेरी करें. सो यू कैन सी सिमिलरिटी जो मैं आपको दिखाना चाह रहा था कि अदर देन जो समेशन और इंटीग्रेशन का डिफरेंस है वो अपनी जगह पे है, लेकिन ओवरऑल अगर आप इसके इक्वेशन के स्ट्रक्चर को देखें इट इज वेरी मच सिमिलर टू द डिस्क्रीट टाइम केस. सो ये जो हमने रिप्रेजेंटेशन कर ली है अब that is going to help us to find out ki agar input of continuous time LTI system mathematically is tarah hum represent kare to output ko hum kis tarah represent kar sakte hain, this is the second thing that we need to find out. Okay. And also ye jo representation hai ab ye general representation hai, iska matlab hai ki x of t chahe jis kisam ka bhi signal ho aap is representation pe usko in terms of delta signal represent p form mein represent kar sakte hain, theek hai. तो इसके लिए मैं एक एग्जांपल ले लेता हूँ, जो अगर मेरे पास सिग्नल हो ये वाला सिग्नल,
unit step signal is coming out. तो अगर ये सिग्नल हमें गिवन हो और हमें कहा जाए कि ये जो जनरल रिप्रेजेंटेशन है इस पे हमें अप्लाई करें तो क्या आएगा, ठीक है? सो इस सिग्नल के लिए अगर आप देखें एक्स ऑफ टी को, क्योंकि हम अब यूनिट स्टेप सिग्नल की बात कर रहे हैं, इसका मतलब है कि हमारा जो सिग्नल है वो यू ऑफ टी है। इस सिग्नल की प्रॉपर्टी को अगर आप देखें कि फॉर आपके पास जो इसका मैग्नीट्यूड है इस सिग्नल का, माइनस इन्फिनिटी से लेकर जीरो तक इसकी वैल्यू जीरो है। इसका मतलब है कि एक तो लिमिट आपके पास माइनस इन्फिनिटी से नहीं होगी बल्कि जीरो से स्टार्ट होगी, ठीक है? और इस रेंज में, जो हमारा सिग्नल है जिसको आप कह सकते हैं यू ऑफ टॉ कहेंगे, यू ऑफ टॉ डेल्टा टी माइनस टॉ टी ऑफ टॉ, ये जो वैल्यू है इस रेंज में इट इज इक्वल टू वन। तो दिस इज वन, तो इसको हम लिख सकते हैं सिंपली जीरो प्लस इंफिनिटी डेल्टा ऑफ टी माइनस टॉ टी ऑफ टॉ। और इस रिप्रेजेंटेशन को अगर आप देखें, ये जब हमने चैप्टर वन में यूनिट इंपल्स सिग्नल और यूनिट स्टेप सिग्नल को हम रिलेट कर रहे थे, उस वक्त ये रिलेशनशिप हमने डिराइव की थी विदाउट मेकिंग यूज ऑफ दिस, बट नाउ यू नो कि इवन जो जनरल रिलेशनशिप है किसी भी सिग्नल की यूनिट इंपल्स सिग्नल के साथ, वो अगर हम यूनिट स्टेप सिग्नल के ऊपर अप्लाई करें तो हमारे पास वही इक्वेशन आ रही है जो ऑलरेडी हम डिराइव कर चुके हैं। सो नाउ अब हमें क्या करना है कि अगर हमारे पास कंटिन्यूअस टाइम एलटीआई सिस्टम हो और उसका इनपुट एक्स ऑफ टी अगर इस फॉर्म में हो, तो आउटपुट को हम कैसे रिप्रेजेंट कर सकते हैं? तो इसको अगर मैं स्टेप बाय स्टेप करूं तो अगेन सेम फिलॉसफी है जो हमने डिस्क्रीट टाइम के लिए भी यूज की थी कि अगर हम इस तरीके से कहें कि लेट्स स्टार्ट विद दिस सिंपल एग्जांपल कि हमारा जो सिग्नल है इनपुट जो है x ऑफ t वो आपके पास इक्वल है टू डेल्टा ऑफ टी। अगर हम सिंपल यूनिट इंपल्स अप्लाई करें तो इस सिस्टम का जो आउटपुट होगा वाई ऑफ टी, हम इसको कह देंगे कि व्हाटएवर इज द आउटपुट दैट इज रिप्रेजेंटेड एज एच सब डेल्टा ऑफ टी। और इसको अगेन हम क्या नाम देंगे, व्हाट इज दिस थिंग, दिस इज यूनिट इंपल्स response of our system, unit impulse response of our system. And then step by step अगर मैं apply करूं कि ये जो unit impulse है इसका magnitude one नहीं है बल्कि इसका magnitude जो है वो बराबर है x times k delta के बराबर, तो इसके लिए आउटपुट क्या हो जाएगा, आउटपुट क्या हो जाएगा, x टाइम k डेल्टा मल्टीप्लाई हो जाएगा, क्यों मल्टीप्लाई हो जाएगा, व्हाट इज द रीजन, अरे वो लॉ ऑफ होमोजेनिटी को फॉलो कर रहा है। ओके, तो बेसिकली ये जो भी हम स्टेप कर रहे हैं उसकी जो रीजन है, या आप कह सकते हैं कि व्हाई वी हैव सच, हम किस बेस पे ये कह रहे होते हैं, इट्स बिकॉज़ कि हमें गिवन है कि सिस्टम लीनियर भी है, इट मींस तो प्रिंसिपल ऑफ सुपरपोजिशन को अप्लाई कर रहा है, ओबे कर रहा है,
लॉ ऑफ एडिटिविटी को भी ओबे करेगा और लॉ ऑफ होमोजेनिटी को भी ओबे करेगा। और फिर ये थर्ड ये कि ये टाइम इनवेरिएंट भी है, उसको भी हम देखते हैं। ये जो भी हमने जो रिजल्ट निकाला है कि इसके लिए क्या इनपुट होगा, जो आपने रिजल्ट बताया उसका रीजन ये है कि हमारा सिस्टम क्योंकि लीनियर है, तो अगर इनपुट एक फैक्टर के साथ मल्टीप्लाई हो जाएगा तो आउटपुट भी अकॉर्डिंगली सेम फैक्टर के साथ मल्टीप्लाई हो जाएगा। तो मैं इसको लिखूंगा एक्स के डेल्टा एच ऑफ डेल्टा। सिमिलरली अगर मैं इस डेल्टा जो कि मैंने इस वक्त टी पे लिया है, इसको अगर मैं किसी और टाइम शिफ्ट कर दूँ, इनपुट को मैं शिफ्ट कर देता हूँ एक्स ऑफ के डेल्टा डेल्टा ऑफ टी, लेट्स से कि इसको मैं के डेल्टा से शिफ्ट कर एक्स ऑफ टी, अब मेरे पास ये होगा, इसके लिए आउटपुट क्या हो जाएगा, आउटपुट भी शिफ्ट हो जाएगा। यस, बिकॉज के सिस्टम हमारा क्या है, टाइम इनवेरिएंट। Whatever any time shift in the input is reflected by the same time shift in the output. तो ये हो गया आपके पास। और फिर मैं ये कहूँ कि ये तो सिंगल एक इम्पल्स है, इसको अगर आप विजुलाइज करें कि आपके पास इस तरह विद रिस्पेक्ट टू टाइम जो है एक इम्पल्स है जो कि k डेल्टा के ऊपर उसकी लोकेशन है और इसकी वैल्यू है x ऑफ k डेल्टा एंड डेल्टा माइनस के डेल्टा। बट हमारा जो सिग्नल होगा इट विल बी सम काइंड ऑफ, आप कह सकते हैं कि कंटिन्यूस टाइम सिग्नल होगा जिसको हम इस तरह की इम्पल्स से अप्रोक्सीमेट कर रहे होंगे। सो इट मीन्स के इनपुट को मैं कहूँगा कि इनपुट जो है इट इज़ नॉट अ सिंगल इम्पल्स बट इट इज़ नाउ, लेकिन इसको टू मेक इट कन्वीनियंट इसको मैं एक्स हैट से प्रेजेंट करूँगा। ठीक है, आई वॉन्ट टू इस सिग्नल को मैं एक्स हैट टी कर रहा हूँ। ठीक है, एंड यू विल नो द रीजन कि इसको मैं एक्स हैट टी क्यों कह रहे हैं शॉर्ट वाइल। तो अब मेरा सिग्नल ये है, where k is from minus infinity to plus. So rather than having one pulse, I have a train of impulses and their combination is making up my input. So based on the linearity property, ki agar input aapke paas sum of, isko bhi main accordingly y hat t keh deta hu, so output bhi accordingly iska summation ho jayega. So now we have input, which is a linear combination of this unit impulse signal. So accordingly, output is also a linear combination of the response of this system to this signal, basic signal. अब इस approximation को अगर आप देखें, ये हमारे पास जो ये delta signal है, इसको अगर मैं ideal impulse से represent करना चाहता हूँ, then we know कि हमें क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे limit लगानी पड़ेगी, कि limit delta approaches to zero. accordingly यहाँ पे भी आ जाएगा लिमिट डेल्टा अप्रोचेस टू जीरो। और अभी हमने चेक कर लिया था कि अगर लिमिट डेल्टा अप्रोच टू जीरो कर लेंगे तो ये जो रिप्रेजेंटेशन है ये समेशन से इंटीग्रेशन में कन्वर्ट हो जाएगी, ये जो k डेल्टा है ये कंटिन्यूस वेरिएबल बन जाएगा और x हैट t जो है x ऑफ t बन जाएगा, जिसको हमारा जो हमारे सिस्टम का ओरिजिनल इनपुट है। और बेस्ड ऑन द सेम फिलोसफी राइट साइड पे भी आपके पास क्या होगा, ये समेशन इंटीग्रेशन में कन्वर्ट हो जाएगा, ये जो k डेल्टा है ये टॉ हो जाएगा, ये जो h हैट t है इसको सिंपली हम h कह देंगे और अकॉर्डिंगली h हैट t को हम y हैट t को हम y ऑफ t कह देंगे। सो व्हाट आई एम डूइंग इज कि अब हम लिमिट अंडर डेल्टा अप्रोचेस टू जीरो के केस में मैं क्या कहूँगा कि अगर हमारा इनपुट क्या हो, इनपुट अगर ये हो माइनस इंफिनिटी टू प्लस इंफिनिटी x of tau delta of t minus tau d of tau हो, अगर ये इनपुट होगा फॉर किसी भी कंटिन्यूस टाइम एल टी आई सिस्टम का, तो उसका आउटपुट हम कैसे रिप्रेजेंट कर सकते हैं। तो इंटीग्रेशन फ्रॉम माइनस इन्फिनिटी टू प्लस इन्फिनिटी द सेम फैक्टर x of tau जो कि यहाँ पे था, और इस सिग्नल के लिए हमारे सिस्टम का आउटपुट क्या था, एच था, एच ऑफ टी माइनस टॉ डी ऑफ टॉ। तो ये जो आपके पास रिप्रेजेंटेशन आ गई है, दिस इज व्हाट वी वर लुकिंग फॉर, और इस रिप्रेजेंटेशन को हम कहते हैं कन्वोल्यूशन
इंटीग्रल। डिस्क्रीट टाइम में वी वर कॉलिंग इट कन्वोल्यूशन सम रिप्रेजेंटेशन, एंड नाउ इन कंटिन्यूअस टाइम वी कॉल इट कन्वोल्यूशन इंटीग्रल रिप्रेजेंटेशन ऑफ कंटिन्यूअस टाइम LTI systems. So, जो काम हमने डिस्क्रीट टाइम के लिए किया था कि अगर इनपुट इस फॉर्म में हो, आउटपुट को हम इस फॉर्म में लिख सकते हैं और इसको फिर हम कन्वोल्यूशन सम कह रहे हैं। तो आइडिया क्या है कि हमने एक इनपुट को रिप्रेजेंट कर दिया इन टर्म्स ऑफ दिस सिग्नल, जिसको हम यूनिट बेसिक यूनिट इंपल्स सिग्नल कह रहे हैं। अगर इनपुट रिप्रेजेंटेशन इस तरह की हो तो अकॉर्डिंगली आउटपुट रिप्रेजेंटेशन भी सिमिलर होगी कि हमारे पास इसको आप कह सकते हैं वेट, इसको मैं अगर कहूँ इट इज समेशन ऑफ लेफ्ट साइड पे हमारे पास क्या है, समेशन ऑफ वेटेड वेटेड डिलेड इम्पल्सिस, वेटेड डिलेड डिलेड इम्पल्सिस, ठीक है। तो ये इसका वेट है, यहाँ पे वही सेम वेट है, और यहाँ पे डेल्टा सिग्नल था, तो डेल्टा सिग्नल के लिए हमने अपने सिस्टम को डिफाइन किया है कि जब भी यूनिट इम्पल्स सिग्नल हम सिस्टम को देंगे, जो भी आउटपुट आएगा उसको हम एच ऑफ एन से रिप्रेजेंट कर रहे हैं, और ये हमारे पास उस सिस्टम का इम्पल्स रिस्पॉन्स। और अब हमने यही काम कंटिन्यूस टाइम के लिए भी कर लिया कि अगर इनपुट को हम इस तरह रिप्रेजेंट कर लें, अगेन कंटिन्यूस टाइम में समेशन के बाद आपके पास इंटीग्रेशन आ गई, सो इट इज द इंटीग्रेशन ऑफ वेटेड डिलेड इम्पल्सिस, वेटेड डिलेड इम्पल्सिस, एंड देन इंटीग्रेशन मींस कि आप उसको सम कर रहे हैं। So if input is like this, or if input is decomposed like this, then it is very easy for us to represent the output of LTI system as integration of the same weight and then this the unit impulse response. And again, I will make the same statement that unit impulse response h of t completely characterizes the system behavior. Okay, so इस statement को आप देखेंगे कि मैं इस आज के lecture में इसका मैं आपको reason भी बताऊंगा कि ये हम statement किस base के ऊपर दे रहे हैं, ठीक है। Complete characterization का मतलब क्या है? Let's continue this discussion in the next session.